हाय गाइस। और बड़े बड़े यूट्यूबर लोग दिखाते हैं कार कलेक्शन, जो भी कलेक्शन दिखाते हैं। और देखो हमारे गाइस ये आ गए हैं, इधर दोस्त इधर जा रहे हैं। मैं इधर वीडियो बना रहा था, आपको मैं दिखाने वाला अपना बर्तन कलेक्शन गाइस। जो भी है मैं दिखाने वाला हूँ बर्तन कलेक्शन। देखो ये इतने सारे कप हैं, प्लेट है, ये इधर हो गई, इतने सारे बहुत वैसे हैं, ठीक है, कप और प्लेट। और उस साइड में भी देखो वहाँ पे रखे हैं। हमारे पास देखो कि इतने सारे हैं, ये सॉरी कटोरियाँ हैं, ये प्लेट है, गिलास है, और इधर एक प्लेट है, कुछ गिलास और ये देखो प्लास्टिक के भी हैं, इतने सारे हैं। और ये गाइस हमारे दोस्त हैं, ठीक है। कहाँ यहाँ?